आजकल कॉफ, थ्रोट इचिंग और फटीग सिम्टम्स लोगों को आ रहे हैं। इसका रीजन ओनली वायरस नहीं, हाँ, वेदर चेंज और पोल्यूशन भी हो सकता है। लेट नाइट स्लीपिंग और वीक इम्यूनिटी भी थ्रोट को सेंसिटिव बना सकती है। कोल्ड ड्रिंक्स और बहुत कोल्ड चीजें इरिटेशन को और बढ़ा सकती हैं। वार्म वाटर से गार्गल और स्टीम थ्रोट इचिंग क्योर करने में हेल्प कर सकते हैं। डॉक्टर साहब मुझे सांस लेने में दिक्कत हो रही है और तेज बुखार भी है। अगर ब्रीदिंग इश्यू या हाई फीवर हो तो डॉक्टर को जरूर दिखाएं। ठीक डॉक्टर।